तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज अपन आए एक और नई साइट पर। वहाँ पर पहले मंदिर का काम चल रहा था। मंदिर का काम पूरा हो चुका है। उसके आगे छोटी फाटक जो रहेगी लोगों की, वो अपन आज बना रहे हैं। और ये अपना मिस्त्री यहाँ पर पाइप की कटिंग कर रहा है और फाटक लगानी है अपने को। तो यहाँ पे ये इसमें अंतर होता है, वो जो जगह खाली बची है वहाँ पे अपन करवा, वहाँ पर कलर का काम चल रहा है अभी। और जाली बन जाएगी, उसके बाद जाली पर भी अपन दवाई हो जाएगा। तो बनाते हैं गेट।